भी एक ही कोई भी नंबर हो उस पे एक ही रिंगटोन सुनते सुनते पक गए हैं, तो आप अगर चाहते हैं कि हमारे अलग अलग कॉन्टैक्ट पे अलग अलग रिंगटोन रहे तो मैं आपको बताता हूँ। पहले आप इस अगर वीडियो पे नए हैं तो इस वीडियो को सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर करें। बिना टाइम गवाते हुए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को ओपन कर लें, फिर आपको जिसको भी रिंगटोन सेट करना है वो उस पर क्लिक करें। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट रिंगटोन, नीचे डिफ़ॉल्ट, इस पर क्लिक करें। अब आपको जो सिलेक्ट करना है वो कर लें। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करें।